Hello everyone, good afternoon and welcome back to the class. So yes, I welcome you all to the YouTube channel of UGC NET JRF and myself Toshiba Shukla. So quickly keep on joining, let me know that you have joined the class, people on the app as well, people on YouTube as well. Hanji, hi Shabnam, hi Rufa. Hi Janardhan, Divya, Anjali, everyone, hello and a warm good afternoon. So I hope you guys are doing fine. Hi Chinmay, hi Komal, hi Chetan, Kabita. So I see the regular students as well. Hi Venkat, I hope you guys are doing fine, and I am actually feeling a little sorry also. In the mid of the afternoon, I'm trying to drag you all to this session so that we can study together, but it's okay. We have to study. Jinka exam ho chuka hai, unke liye bahut achhi cheez hai, but jinka hone wala hai, we should not leave anything that we regret later, right? So, I hope everyone is fine. Hi Pradeep, hi Megha, hello Suman. Yes, weekend is all about working these days, so really it's not a difference whether it's a weekday or weekend, but thank you for asking. Okay guys, so as you can see, today is marathon quiz on current affairs. We will be doing 50 questions. So the marathon is the favorite part of my all the week lectures I take, because in one lecture, in one session, we get to study so many things, right? So this is the news reporter, and of course we know the news reporting is all about the current events, but I will try to tell you the current events without sans the drama that we see on the news channel. So you have been seeing lately what is happening when we watch news channel, right? So aisa kuch nahi hoga, ekdam hoga, bada cut to cut question solve karenge, and we will try to cover the relevant current affairs, right? Okay, so I was just waiting so that more people can join my class. Fine, but I will not start the class before the positive thought for today. That is, a girl should be two things. So I felt an urge to have a quote dedicated to girls or women, because you know what has been happening lately. Fine. So obviously it is not a new thing that is in our country, but it actually fills us with so much anger and pain when we see the current scenario. And then again and again reiterated, it has been told to girls ki what you should be, what you should not be. You should be doing this, you should be not doing that. So all those things keeping aside, just one suggestion to all the girls, all the women in my class. What? You should be only two things, who and what she wants. So that's the only thing, whatever you want and whatever whom you want, you should have it, you shall have it, right? So bahut important hai ye hum ye sab naysayers ke bare mein na sune, and we should not be swayed away by all these things. We should be there doing our work, we should be working hard, we should be making ourselves proud as well as the people around us proud. So please, I'm really sorry, this quote is specifically for the girls, not for everyone today. So just some determination for the women tribe I have in my class, and I see many amazing women, amazing students who are of course girls, jo mujhe message karti hain, right? चलिए, सो विदाउट मच ऑफ द एडो, लेट्स क्विकली स्टार्ट विद द क्लास. आज हम अपना करंट अफेयर्स का सेशन स्टार्ट करते हैं. पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग वॉज द ऑफिशियल मैस्कट ऑफ द खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020. क्वेश्चंस हिंदी में भी हैं, इंग्लिश में भी है, आप सबके लिए दोनों भाषाओं में है, तो प्लीज हिंदी इंग्लिश का कोई यहाँ पे टेंशन नहीं है. आई विल एक्सप्लेन इन बोथ द लैंग्वेजेस एज फार एज पॉसिबल. खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का आधिकारिक शुभंकर निम्नलिखित में से कौन सा था, विजय, याय, रोंगमोन या अमू? यस, सो क्विकली कीप ऑन आंसरिंग गाइज, जल्दी जल्दी आंसर देते जाइए. जितना आंसर आप जल्दी देंगे उतना जल्दी हम तेजी से इस चीज को कंप्लीट कर पाएंगे. फाइन, यस. सो हाँ, देर इज नो टाइमर, बट सेल्फ इम्पोज टाइमर. आई विल क्विकली टेल द आंसर आंसर वंस आई नो दैट यू ऑल हैव गिवन, राइट? हां जी, चलिए.
जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, क्या है इसका? अमू है, विजय है, याय है, रोंगमोन है? चलिए आई विल टेल यू, इसका आंसर है ए। हाँ, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020। तो विजय क्यों विजय है, देखिए। सो ऑफिशियल मैस्कट ऑफ खेलो इंडिया यूथ गेम्स आपसे बोला है, ठीक है, वर जय एंड विजय। तो दे वर नॉट ओनली वन मैस्कट, इट वॉज इन फैक्ट अ ड्यूओ, इट वॉज अ पेयर ऑफ जय एंड विजय, फाइन। एंड दे वर इन फैक्ट डूइंग राउंड्स एवरीवेयर इन द पुणे सिटी, दे बेसिकली हैव दिस इवेंट एंड दे वर स्प्रेडिंग अवेयरनेस एंड दे वर ब्रिंगिंग स्माइल्स ऑन द विजिटर फेसेस एंड जस्ट सो दैट द स्पोर्ट्स कल्चर इन द कंट्री कुड बी रिवाइव। सो आप ये देख सकते हैं, दीज आर द टू मास्कट्स ऑफ द खेलो इंडिया। Yes, exactly. These are the current affairs for UGC NET. As you have been seeing, two or three current affairs have been asked, पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जा सकता है। तो एक बार डेढ़ घंटे में बैठ के हम जितना कर सकते हैं उतना करते हैं। Fine. So yes. So he is Rajvardhan Singh Rathore. You can see whereas the current sports minister is Kiran Rijiju. You know him, right? So इनके साथ एक है ये जय, एक है विजय, and these two people were actually moving around the city to spread the awareness. Fine. Mascot मतलब एक, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, अधिकारिक शुभंकर जो एक होता है, फॉर एग्जाम्पल टर्टल हो सकता है आपका। अलग अलग इवेंट्स के लिए हम एक मैस्कट चुनते हैं जो उनको रिप्रेजेंट करता है, फाइन। चलिए सेकंड क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ द कोविड-19 टेस्ट? कोविड-19 टेस्ट का नाम क्या है? एलिसा, जीएफआर टेस्ट, आरटीपीसीआर या नन? क्विकली गाइज, पीपल ऑन द यूट्यूब जल्दी आंसर दीजिए, वी डोंट हैव मच टाइम। जितना जल्दी आप लोग आंसर देंगे उतना जल्दी आई विल बी एबल टू टेल यू। Yes. हाँ जल्दी बताइए, वॉट इज द नेम ऑफ कोविड-19 टेस्ट? यस एग्जैक्टली, द आंसर इज द नेम ऑफ द कोविड-19 टेस्ट इज आरटीपीसीआर, ठीक है। एलिसा क्या है, ये भी एक टेस्ट है जिससे मैंने अपनी क्लास में एक बार डिस्कस किया था। वी कैन हैव द काउंट ऑफ एंटीबॉडीज इन अ बॉडी, ELISA is that kind of general test, ठीक है। Whereas RT-PCR का full form क्या है? Real time polymerase chain reaction. So real time polymerase chain reaction क्या होता है? Here basically in this kind of test, what happens is the swab is taken, ठीक है। ये swab test होता है, इसमें थोड़ा सा time लगता है इसका result आने में। And as you know, the COVID-19 virus is an RNA. ठीक है, तो इस आरएनए को वी हैव टू कन्वर्ट इनटू अ डबल हेलिकल स्ट्रक्चर कॉल्ड एज डीएनए। तो इसमें क्या होता है, एक रिवर्स रिएक्शन होता है। देयर आर मेनी थिंग्स इन्वॉल्व कॉल्ड एज अ प्रोब। देयर इज अ थिंग इन व्हिच व्हेनेवर दिस स्वाब, दिस आरएनए इज पास थ्रू दिस पर्टिकुलर मिक्सचर, इट ब्राइटन्स अप, एक फ्लोरोसेंट कलर की लाइट जल जाती है, राइट। सो दिस इज बेसिकली व्हाट यू से, यू कॉल इट एज आरटीपीसीआर टेस्ट। It's real-time polymerase chain reaction test. Fine? हाँ, तो नाम आपको पता होना चाहिए। Third question. Which of the following statements with regard to biosphere reserve are correct? Biosphere reserve के संबंध में कौन सा statement सही है? The idea of biosphere reserve was initiated by UNESCO in 1973. There are 18 designated biosphere reserve in India. All biosphere reserves in India have been included in the world network of biosphere reserve. So you have to tell the right statement. Hindi mein bhi hai, aram se pad lijiye. Yes, jaldi se answer dijiye. Ha, to biosphere reserve ke bare mein aapko cheeze batani hai. Again, English for you. Okay, so I guess you saw the answer already. Let's, why not discuss it as well. So C is ka right answer hai, Keval
one or though, as in third is not the right statement among these three statements that is given. So biosphere reserve ke bare mein kya hai, aapse pucha hai ki yes, it was initiated in 1973-74. Currently, we have 18 designated biosphere. That is, we have these reserves as a part of MAB, Man and Biosphere Program. Fine. All biosphere reserves? No. All biosphere reserves are not included under this network. So, ye kya hai? Hum thoda sa biosphere reserve ke bare mein pad lete hain. राइट अच्छा जो बच्चे पूछ रहे हैं मैम एलिसा क्या है एलिसा का फुल फॉर्म इज एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो एसे क्या है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो एसे तो ये भी एक प्रकार का दिस इज अनदर काइंड ऑफ टेस्ट व्हिच इज एज आई टोल्ड यू फॉर एंटीबॉडीज राइट सो ये एलिसा का फुल फॉर्म है ओके सो नॉट ओनली नॉट ऑल 11 out of 18 biosphere reserve in the country makes a part of world network of biosphere reserve jisko hum bolte hain map man and biosphere program list fine so the idea basically was initiated in 1973-74 you know what is a biosphere reserve right agar main is area ki baat karu this entire thing is biosphere reserve whereas a national park and a wildlife sanctuary will could be a sub part of it biosphere reserve ek bahut bada area hota hai theek hai isme aapka core area hota hai isme aapka buffer area hota hai isme aapka transition area hota hai it's kind of a ecosystem jahan pe har prakar ke plants animals trees even tribes ya wahan pe rehne wale log bhi sath mein coexist karte hain national park mein you do have plants trees as well as animals Whereas wildlife sanctuary mein generally is dedicated to one or two animals specifically. ठीक है? हाँ तो सिर्फ 11 ही यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज किए हैं बट अगर हम देखें टोटल 18 में कौन कौन से हैं इंडिया में कोल डेजर्ट नंदा देवी कंचनजंगा दिहांग दिबांग मानस डिब्रू सिखोवा नौकरेक इज इन मेघालय पन्ना आपको पता है इम्पोर्टेंट है पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है सिमलीपाल उड़ीसा में है सुंदरबन इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट रॉयल बंगाल टाइगर वी हैव शेषाचलम शेषाचलम हिल्स यू हैव इन आंध्र प्रदेश वेयर आल्सो यू हैव तिरुपति बालाजी नीलगिरी गल्फ ऑफ मिनार एंड ग्रेट निकोबार सो दिस इज एन एग्जॉस्टिव लिस्ट ऑफ ऑल द बायोस्फीयर रिजर्व ठीक है यस एग्जैक्टली Then the fourth question, Demo Days initiative was launched by Niti Aayog under which among the following initiative. So Niti Aayog ki ek pehel hai Demo Days. Dekhi, maine isme sirf wahi current affairs include kiye hain jo aapke liye important ho sakte hain. Concerning to Niti Aayog, concerning to health, concerning to higher education ya environment. Hame sirf wahi padhna hai, hame har current affair nahi padhna hota hai jo aap sunte hain. Fine. We don't have to study international relations. We don't have to study क्या क्या naval exercises हैं India की. No. Only the relevant thing. जल्दी से मुझे इसका answer बताइए. People on the app as well. Okay. So demo days आपने सुना है कहीं सुनने में आया होगा. What exactly it is about? It is regarding to the Amrit Yojana. या डिजिटल इंडिया या अटल इनोवेशन मिशन या मेडिकल एजुकेशन रिफॉर्म ओके सो फैलेसी ऑफ एड पॉपुलम हैज बीन कमिटेड हेयर अगेन ऑन यूट्यूब आप लोग को थोड़ा सा करंट अफेयर्स में ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है हाँ नहीं इसका आंसर है अटल इनोवेशन मिशन इसका डिजिटल इंडिया नहीं है डेमो डेज एक इनिशिएटिव है नीति आयोग का उसमें उन्होंने क्या किया था सो अटल इनोवेशन मिशन ऑफ नीति आयोग कोऑर्डिनेटेड द सीरीज ऑफ कोविड 19 डेमो डेज ठीक है क्या है इनिशिएटिव विद एक्चुअली एम्ड एट आइडेंटिफाइंग द स्टार्टअप्स व्हिच हैज द पोटेंशियल मतलब इसमें क्या करना है इनको जो नए नए स्टार्टअप्स हैं जिनमें पोटेंशियल है कि वो कोविड 19 से रिलेटेड कोई इनोवेशन ला सकते हैं कोई नया आविष्कार ला सकते हैं तो गवर्नमेंट बॉडी लाइक बिराक डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी अग्नि स्टार्टअप इंडिया ने मिलकर ये डेमो डे इनिशिएटिव किया था ये 9 दिन का 9 डेज इनिशिएटिव था ठीक है किसके बारे में यहाँ पे पीपीई के बारे में मतलब कोई अगर ऐसा नया प्रकार का पीपीई किट बनाया हो
You know what is PP, right? We have been seeing everyone wearing it, especially doctors and the medical staff, personal protective equipments. ठीक है, सो कुछ स्टार्टअप्स का इसमें सिलेक्शन भी हुआ था 70 प्लस एंड दे वर एक्चुअली आस्क्ड टू प्रेजेंट देयर पिच. फाइन, सो डेमो डेज इज नॉट रिगार्डिंग योर डिजिटल इंडिया. चलिए, हु अमंग द फॉलोइंग हैज बीन कॉन्फर्ड विद 2020 नेल्सन मंडेला प्राइज. इनमें से किन दो लोगों को 2020 का यानी कि इस साल का नेल्सन मंडेला प्राइज मिला है. So you must be knowing about the Nelson Mandela Prize and you of course must be knowing about who was Nelson Mandela. So jaldi se mujhe iska answer dijiye. Poshik, welcome. If you are gonna appear in next year, that's even better. You can study everything in detail. Aram se, dheere dheere. Yes, give me the answer for fifth question guys. People on YouTube, jaldi se answer dijiye mujhe. And again, I will request, I know maybe this is actually a very mid of the afternoon kind of time, 2 baje ka time hai. So please, ek bar session ko like kar dijega, share kar dijega. Probably the people who are not aware will be aware about that. Fine? Yes. Very nice. So most of you are giving the right answer. That's the right answer. See. Dr. Morisana Koyate and Dr. or Miss basically Mariana. So, ye do log hain jinko is saal ka Nelson Mandela Prize mila hai. Nelson Mandela Prize was actually started from 2014 and these two people, the prize is usually given for the people jo ki humanitarian efforts karte hain kisi cheez mein. Jaise it could be any noble social cause. For example, ye jo doctor hai aapko, the male doctor jo dikh rahe hain, his name is what? His name is Dr. Morisana. He is working, he worked for female genital mutilation. आपने सुना होगा FGM हम बोलते हैं. सो दिस इज अ वेरी पेनफुल प्रोसेस जिसमें लड़कियों के साथ ये किया जाता है, फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन, आपने सुना होगा. तो इसके खिलाफ इन्होंने अपनी लड़ाई लड़ी थी. फाइन, सो लेट्स क्विकली सी, इट वाज अवार्डेड टू दीज टू पीपल फ्रॉम गिनी. द इनॉग्रल सबसे पहले क्या हुआ था? सबसे पहले हुआ था ये 2015 में. So let's see what these people did actually. Violence against women in Africa involving female genital mutilation, जैसे मैं आपको बता रही थी, ठीक है. और डॉक्टर मरियाना ने क्या किया है? She also worked for the childhood cancer for the period of 30 years. So she fought for 30 years basically against childhood cancer. So, ये नेल्सन मंडेला प्राइज हर 5 साल में दिया जाता है. इट इज बीइंग अवॉर्डेड एवरी 5 इयर्स एंड इट रिकॉग्नाइजेस दोज हु फुली डेडिकेट देयर लाइफ. सो बेसिकली अगर किसी इंसान ने अपना पूरी जिंदगी ह्यूमैनिटी प्रिंसिपल्स एंड पर्पस ऑफ फॉर यूएन इसमें समर्पित कर दी है तो ये नेल्सन मंडेला प्राइज मिलता है, ठीक है. सो वेरी इंपॉर्टेंट, दीज टू पीपल गॉट दिस ईयर. चलिए, एनी मोर डाउट? Yes, is the VVB fine? Voice, video, PPT, सब कुछ बढ़िया चल रहा है? प्लीज मुझे कॉन्फर्मेशन दे दीजिएगा. श्योर प्रियंका, योर फादर विल बी फाइन. ऑल माई बेस्ट विशेस विथ हिम, ही विल बी फाइन. इज फाइन राइट? देर इज नो इश्यू रिगार्डिंग वॉइस वीडियो? फाइन, चलिए, थैंक यू. लेट्स क्विकली मूव. सिक्स क्वेश्चन. द रिपोर्ट ऑन कूलिंग एमिशंस एंड पॉलिसी सिंथेसिस was recently released by, तो ये आपका environment का current affairs है. एक report है जिसका नाम है cooling emissions and policy synthesis. किसने release करी है? UNEP, IEA, UNEP and IEA, ठीक है, and या none of these. So आपको बताना है शीतलन उत्सर्जन और नीति संलेक्षण किसने release की है. चलिए जल्दी बताइए. वेरी नाइस, अगर सब अच्छा चल रहा है तो क्विकली गिव मी द आंसर ऑल्सो. असीम, लियाश्री, सुकन्या, कोमल, ओके, फाइन, टाइम्स अप गाइस. हाँ, तो यूट्यूब में भी कुछ बच्चों ने दे दिया है, तो इसका आंसर है बिल्कुल सी. Cooling emissions and policy synthesis is a report by UNEP and IEA. So, ye kya hai UNEP? You know that it's United Nations
Environment Program and International Energy Agency, this is these two organizations together released this report. और ये किसके बारे में है? This is regarding emissions and the emissions basically जो हम किसके का क्या यूज करते हैं, ACs. We are using the coolants, we are using these particular devices और ये पहले जितना यूज होता था. So ऐसा expected है कि by 2050 this will be going up to 14 billion. तो अभी कितना है? There are about 3.6 billion appliances. तो अभी अगर आप हम globally 3.6 billion ACs या appliances use करते हैं, आगे जाके ये 14 billion हो जाएंगे. And this is a very important thing for Kigali Amendment. You know what is Kigali? Kigali is usually for your refrigerants and your ACs, जो CFCs, HCFCs release करते हैं. तो ये Montreal Protocol के लिए बहुत important है. ये मॉन्ट्रियल, यू नो दैट यू हैव स्टडीड मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इट इज रिगार्डिंग योर ओजोन लेयर. किगाली भी उसलिए है. तो ये हमें कूलिंग अप्लायंसेस को कम से कम करना है, हमें इनका साइड इफेक्ट कम करना है, क्योंकि हम आजकल कंफर्ट, वैक्सीन, मेडिकल, इन सब में हमें कूलिंग अप्लायंसेस की जरूरत पड़ती है. ठीक है. सो ये बोला गया है कि basically the greenhouse gases or the hydrochlorofluorocarbons that are released by them will actually increase to 90% by 2050. ये 90% तक बढ़ जाएगा 2050 तक, जो कि अभी सिर्फ basically काफी कम है इससे. ठीक है. And Kigali amendment आपको पता है क्या है? It is an amendment to the Montreal Protocol. कब साइन हुआ था? 2016 में किगाली में साइन हुआ था. ठीक है. एंड एज ऑफ जुलाई 2020 टोटल 99 मेंबर्स अलोंग विद यूरोपियन यूनियन हैव रेटिफाइड द अग्रीमेंट. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये रिपोर्ट भी याद रखना. ठीक है. हाँ, पीपीटी क्लियर नहीं है, मैं जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको अलग से लिख के बता रही हूँ. ठीक है. सब कुछ वैसे भी इंपॉर्टेंट नहीं होता है और मैं हिंदी में भी समझा रही हूँ, चिंता मत करिए. तो ये जो रिपोर्ट है ये किगाली अमेंडमेंट के संदर्भ में रिलीज करी गई थी. ठीक है. चलिए सातवां क्वेश्चन. अकॉर्डिंग टू द करंटली पब्लिश्ड यूनाइटेड नेशंस ऑफिस ऑन ड्रग्स एंड क्राइम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ क्राइम रिपोर्ट, इंडिया एंड डैश आर द मेन सोर्स कंट्री फॉर द शिपमेंट्स सीज इन द इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ टाइगर. तो बेसिकली आपको इसने बताया है, जो एक हाल ही में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी, इसमें भारत के साथ कौन सा देश है जहां से टाइगर सबसे ज्यादा इलीगल तरीके से क्या किए जाते हैं, टाइगर या टाइगर पार्ट्स सीज किए जाते हैं? थाईलैंड, रशिया, इंडोनेशिया, नेपाल. फाइन. प्लीज हिंदी इंग्लिश के फेरे से ऊपर उठिए. इतना बेसिक अंग्रेजी हम सब समझते हैं, इतनी बेसिक हिंदी भी हम सब समझते हैं. मैं बहुत ज्यादा क्लिष्ट हिंदी यूज नहीं कर रही हूँ, नीदर आई एम यूजिंग एनी हाई फाई इंग्लिश दैट यू कैन नॉट अंडरस्टैंड. आई एम ट्राइंग टू मेक अ बैलेंस ऑफ बोथ द लैंग्वेजेस. ठीक है. चलिए क्विकली गिव मी द आंसर फॉर द सेवेंथ क्वेश्चन. हाँ, तो देश का नाम मुझे आप हिंदी में भी बता सकते हैं और इंग्लिश में भी बता सकते हैं, दोनों एक्सेप्टेड है. ठीक है. अगर रशिया है तो उसको आप रूस भी बोलेंगे तो भी मैं सुन लूंगी. यस. चलिए. सो पीपल ऑन द ऐप आर राइट, नॉट ऑन यूट्यूब. इट्स थाईलैंड, इंडोनेशिया नहीं है. सो ये जो आपके टाइगर्स हैं, फाइन, ये सबसे ज्यादा आपको पता है, काफी सारे इनको हम बोलते हैं टाइगर रेंज कंट्रीज. दीज आर द टाइगर रेंज कंट्रीज. और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत और थाईलैंड से सबसे ज्यादा टाइगर्स इलीगल तरीके से स्मगल किए जाते हैं. टाइगर्स आपको पता है, टाइगर के पार्ट्स भी, फॉर एग्जाम्पल, ऐसी बहुत बीमारियां होती हैं जिसमें टाइगर्स के बॉडी पार्ट्स यूज होते हैं उनको क्योर करने में, इसलिए इनकी इलीगल ट्रेडिंग होती है. राइट. हाँ, तो ये है आपकी टाइगर रेंज कंट्रीज, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड. दीज ऑल दीज आर बेसिकली योर टाइगर रेंज कंट्रीज. 13 है. ठीक है, एशिया की हम बात कर रहे हैं तो फाइन. हाँ, तो क्या है ये? यूनाइटेड नेशन का ऑफिस है जिन्होंने ये रिपोर्ट पब्लिश की थी. क्या? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ क्राइम रिपोर्ट.
तो मतलब दुनिया के तौर पे, वैश्विक तौर पे वाइल्ड लाइफ में जितना क्राइम होता है उसके हिसाब से इंडिया और थाईलैंड मेन कंट्रीज थी जहां से ये टाइगर के बॉडी पार्ट सीज किए जाते थे। फाइन, सो बेसिकली 82% है टोटल मिला के फॉर फ्रॉम इंडिया एंड थाईलैंड। सो देर आर मेनी थिंग्स एंड इट सेज दैट अराउंड 6,000 स्पीशीज हैव बीन सीज्ड बिटवीन 1999 एंड 2018। क्लियर? यस। सो अगर आपको थोड़ा सा और जानना है तो यू कैन स्टडी अबाउट प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर भारत ने कब लॉन्च किया था? अराउंड 1973। आप कैसे याद रखेंगे? किसके प्राइम मिनिस्टरशिप में? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी जब हमारी प्राइम मिनिस्टर थी, यू कैन रिमेम्बर एज आई रिमेम्बर कि इंदिरा गांधी वॉज एक्चुअली अ टिग्रेस, काफी बोल्ड और काफी दमदार महिला, सशक्त महिला थी, उन्होंने ही ये प्रोजेक्ट टाइगर किया था। ठीक है? यस, वेरी नाइस। चलिए, एट क्वेश्चन। एज पर द वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020, इन टर्म्स ऑफ एफडीआई, एफडीआई आप समझते हैं, एफडीआई क्या होता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। हमारे यहाँ जितना भी इन्वेस्टमेंट आता है बाहर के देशों से, तो इंडिया में, इंडिया की क्या उसमें रैंक थी? भारत किस स्थान पे था? हम कितना ज्यादा दूसरे देशों से इन्वेस्टमेंट लेने में सक्षम या सफल हुए थे? बताइए। आठवें स्थान पे थे, वी वर एट द 9th और द 11th और द 12th प्लेस। क्विकली गिव मी द आंसर, जल्दी जल्दी, पीपल ऑन द ऐप एज वेल। यस, तो नेहा, कविता, पुरुषोत्तम, आसिम, ओके, सो एवरीवन हैव गिवन द आंसर। हाँ, एफडीआई होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। यू ऑल्सो हैव पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, पोर्टफोलियो, ठीक है, वो अलग होता है, दैट इज डिफरेंट। यू ऑल्सो हैव एफआईआई, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, अलग अलग प्रकार के इन्वेस्टमेंट होते हैं। तो बिल्कुल इसमें भारत की रैंक थी 9वीं। 9th रैंक 2020 में। सो ये कौन निकालता है ये रिपोर्ट? इट इज रिलीज बाय यूएन, यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेड एंड डेवलपमेंट, ठीक है, ये वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट निकालते हैं एंड दैट इज बेसिकली फोकस ऑन द फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो एज पर द रिपोर्ट ऐसा बोला गया था कि ओवरऑल अगर हम पूरे दुनिया की बात करें तो हमने यूएस कितना, $1 ट्रिलियन, $1 ट्रिलियन एफडीआई लेने में हम सक्सेसफुल हो गए हैं आफ्टर 2005। इंडिया की रैंक ऑफ कोर्स बेटर हुई थी, पहले थी 12वीं जो कि 9th हो गई थी 2019 में। ठीक है, ऐसा प्रेडिक्ट किया गया था कि 2020 सिंस द टाइम ऑफ कोविड इट इज एक्सपेक्टेड दैट कि एफडीआई कम होगा, एफडीआई पक्का कम होगा और ये आगे जाके इंडिया में भी इसका फर्क दिखेगा। सो यूएनसीटीएडी ये एक यूएन की संस्था है जो 1964 में एस्टैब्लिश हुई थी, इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड। फाइन, और रिपोर्ट्स ये पर्टिकुलर संस्था जो निकालती है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट, इंफॉर्मेशन एंड इकोनॉमी रिपोर्ट, ये कुछ और इसकी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। फाइन, बस इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट है। 9th क्वेश्चन, Who has recently developed a portable hospital called Medicab? कौन से आईआईटी ने एक पोर्टेबल अस्पताल विकसित किया है? आईआईटी मद्रास, दिल्ली, कानपुर या खड़गपुर? हाँ, वेरी नाइस। जो लोग अपने आपको +2 +2 दे रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, लिखते भी जाना कितने नंबर हैं, पता चला लास्ट तक आते आते भूल जाओ। वो सीसीपीआई है जो 1 अक्टूबर को क्वेश्चन पूछा गया था, इंडिया की सीसीपीआई में रैंक कितनी है? वी डिस्कस्ड ऑलरेडी, रिमेम्बर 9th रैंक थी, पहले 11वीं थी, तो सारे डिस्कस करे हुए क्वेश्चन आ चुके हैं। यस, ओके, क्या लगता है, कानपुर पक्का? मद्रास नहीं है? ओके, मद्रास ही है। जिनको कानपुर लग रहा है गलत बात है, यूपी
किंचित किन्हीं कारणों से जरूर न्यूज में है, बट ऐसा नहीं है कि हर कारण में यूपी रहेगा। ये है आईआईटी मद्रास। फाइन, सो एक पोर्टेबल हॉस्पिटल बनाया है। दिस इज द पोर्टेबल हॉस्पिटल विच हैज बीन कैरिड बाय दिस पर्टिकुलर क्रेन। क्या है ये? इट हैज कंपार्टमेंट, एक फोल्डेबल है मेडिकैप। इसमें एक डॉक्टर का रूम है, आइसोलेशन रूम है, और एक वार्ड है जिसमें ट्विन बेड आईसीयू भी रहेगा। फाइन, एंड दिस इज बेसिकली इट इज अ डिसेंट्रलाइज अप्रोच कि हम डिटेक्ट कर पाए, आइडेंटिफाई कर पाए और ट्रीट कर पाए COVID-19 पेशेंट्स को। सो क्या नाम है इसका? मेडिकैप। फाइन, इट हैज बीन इनॉग्रेटेड रिसेंटली इन वायनाड डिस्ट्रिक्ट इन केरला। तो ये है वो मेडिकैप, ठीक है? हाँ, एनी डाउट एनी वन? ओके, 10th क्वेश्चन, ब्लैक रॉक इज वॉट टाइप ऑफ मैलिशियस वायरस? करंट अफेयर्स रिगार्डिंग योर आईसीटी एज वेल। ब्लैक रॉक क्या है? रैंसमवेयर, स्पाईवेयर, मैलवेयर या वॉर्म? तो आपको बताना है, हमने एक लास्ट क्लास में जो मेरी थर्सडे को क्लास थी, मैंने आपको सब कुछ समझाया था, मैलवेयर क्या होता है, वॉर्म्स क्या होते हैं। बहुत बच्चों ने वीडियो नहीं देखा है, प्लीज जाके देखिएगा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। क्विकली टेल मी द 10th क्वेश्चन, आंसर फॉर 10th क्वेश्चन। यस, Vandana Singh, I'm really sorry, I'm not able to see both the comments. You can actually comment YouTube में आके बाद में अगर आपको कोई doubt है तो, ठीक है? करिश्मा कपूर, कंटेनमेंट जोन के बच्चे आपको देखना पड़ेगा, यू हैव टू कैरी द सेल्फ डिक्लेरेशन विथ यू, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ, तो राइट आंसर इसका बिल्कुल है बी, जो कि सब लोग दे रहे हैं, मैलवेयर। ब्लैक रॉक क्या है? ये रिसेंटली न्यूज में था। क्या है ये? एंड्रॉइड मैलवेयर है। एंड्रॉइड, आपके एंड्रॉइड फोन होते हैं राइट, ये क्या करता है? आपका डेटा चुरा लेता है, सारे के सारे ये चोर होते हैं, ठीक है? जितने भी मैलवेयर होते हैं, क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन, पासवर्ड आपका चुरा लेते हैं। कैसे? जो आप डालते हो अमेज़न में, नेटफ्लिक्स में, तो नेटफ्लिक्स भी आजकल बड़ा महंगा कार्यक्रम है, 1 महीने में आपको 700 रुपए देने पड़ते हैं। तो ये सारी चीजें, आपके पासवर्ड वगैरह ब्लैक रॉक चुरा सकता है। फाइन, सो बेसिकली इट इज अ सोर्स कोड ऑन अनदर मैलवेयर कॉल्ड एज जर्सिस। दिस इज द अनदर मैलवेयर विथ विच इट इज अटैच टू। फाइन, तो ये एक मैलवेयर है, ठीक है? हाँ, 11th क्वेश्चन, विच कंट्री रिसेंटली लॉन्च द वर्ल्ड्स फर्स्ट रीयूजेबल पीपी किट विच कंसिस्ट ऑफ ट्रिपल वायरल शील्ड टेक्नोलॉजी? कौन से देश ने दुनिया की पहली रीयूजेबल पीपी किट को लॉन्च किया है जो ट्रिपल वायरल शील्ड टेक्नोलॉजी यूज करती है, ठीक है? भारत, रशिया, चाइना, फ्रांस या कैनेडा? जल्दी बताइए, क्या लगता है आपको कौन से देश ने किया होगा? तो हम बोलते हैं ना कि necessity is the mother of invention. So obviously everyone, all the countries are coming up with new inventions regarding this thing. Jitna zyada protection they find. Thank you so much Shikha Garg for the compliment. And since it's your first class, ye Sunday hai isliye 2 baje ho rahi hai class. Nahi to roz YouTube pe 12 baje class hoti hai. Fine, chaliye. हाँ, मतलब जितने लोग रशिया, फ्रांस बोल रहे हैं, इन लोगों को भारत पे विश्वास ही नहीं है। मतलब जब इतने इतने बड़े बड़े देश दिए हैं, तो इन्हीं बच्चे, यही बच्चे हैं जिनको लगता है कि हमारा भारत नहीं कर सकता, और यही बच्चे हैं जो रिसर्च करना चाह रहे हैं, यही बच्चे हैं जो JRF लाना चाह रहे हैं, जो रिसर्च करके बड़ी बड़ी उपलब्धियां हासिल करना चाह रहे हैं, राइट? हाँ, तो भाई क्यों क्यों नहीं हो सकता हमारा भारत? इसका आंसर बताइए। बिल्कुल इंडिया इसका आंसर है। मतलब जहां दूसरे देश देखे वहां हमें लगा नहीं, इंडिया तो ऑलरेडी आउट हो जाता है, आप ही JRF वाले बच्चे हैं, आप ही जाके ये सारी चीजें करने वाले हैं, तो अपने आप पे थोड़ा तो विश्वास रखिए। यस, सो ये जो पीपी किट है, सुपेरा सेफ्टी एसेंशियल, ये जो वर्ल्ड की पहली ट्रिपल शील्ड टेक्नोलॉजी बनी है अगेंस्ट द वायरस। तो ये जो इंसान पहने हुए हैं, इसमें 3 लेयर्स हैं। फाइन, एंड इट इज एक्चुअली अ प्रोडक्ट थिंग जो कि आपका आत्मनिर्भर भारत का एक जीता जागता एग्जाम्पल है, ठीक है? तो ये कोई रशिया ने नहीं बनाई है, रशिया से हम जरूर डिफेंस में मदद लेते हैं, पर कुछ चीजें हम भी अच्छी करते हैं। फाइन, सो सुपेरा शील्ड इसको बनाया है लॉयल
टेक्सटाइल मिल, लॉयल टेक्सटाइल मिल्स ने इसको बनाया है, पीपी किट। ये किसके लिए है? इसमें एक फाइबर यूज होता है, क्या नाम है? आर ई लैन फाइबर। रिलायंस, हमारे रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड का है ये फाइबर, और दिस इज एक्चुअली वेरी यूजफुल। नंबर ऑफ टाइम्स ये रियूजेबल हो जाता है, ठीक है। और क्या है? इट इज अ फैब्रिक यूज एंड रियूजेबल मास्क। सो बेसिकली हाँ, ये बहुत अच्छी चीज है जो हमारे भारत ने बनाई है, ठीक है। चलिए 12th क्वेश्चन। व्हाट इज द नेम ऑफ, व्हाट इज द नेम ऑफ, जस्ट अ सेकंड। हाँ, सो व्हाट इज द नेम ऑफ इंडियाज फर्स्ट सोला सोशल मीडिया सुपर ऐप व्हिच वाज रिसेंटली लॉन्च बाय वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो हमारे भारत की पहली खुद की सोशल मीडिया ऐप कौन सी है? फ्लाइमेंट्स, एलिमेंट्स, सोशियोमेंट्स या सोशल मेंट्स? हाँ, जल्दी बताइए मुझे। इंडिया मतलब हर चीज में आगे है, ठीक है। तो ये सोशल मीडिया ऐप भी हमारी खुद की द्वारा बनाई गई है, एंड यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट इट। ओके। चलिए, सो बिल्कुल ये इजी क्वेश्चन है, ज्यादा टाइम इसमें नहीं लगाते। इसका आंसर है यस बी, एलिमेंट्स। तो रिसेंटली श्री वेंकैया नायडू, हु हैपेंस टू बी द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, इन्होंने ये वर्चुअली लॉन्च की थी एलिमेंट्स करके। इट द ऐप हैज बीन डेवलप्ड बाय सुमेरु सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन, सुमेरु सॉफ्टवेयर, ठीक है। और इसमें वही सारे फीचर्स होते हैं जो आपके फेसबुक वगैरह में होते हैं। ऐप है, इसको आप ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो ये एक मेक इन इंडिया इनिशिएटिव में आती है, मेक इन इंडिया इनिशिएटिव एंड आत्मनिर्भर भारत कैंपेन। सो ये कितनी भाषाओं में है? इट इज अवेलेबल इन 8 languages, तमिल, कन्नड़ा, तेलुगु, इंग्लिश। फाइन, ये कुछ मेजर लैंग्वेजेस हैं। एंड यस, इट इज अवेलेबल ऑन बोथ ऑफ योर एप्पल आई स्टोर एंड यू हैव योर गूगल प्ले, एंड्रॉइड में भी आपको मिल जाएगा। तो दिस इज योर एलिमेंट सोशल मीडिया सिंप्लीफाइड, है ना। हाँ, मैंने इमेज भी दिखाया था मेघा को, बिल्कुल याद है, मैंने ये आपको क्लास में बताया था। चलिए 13, विच वन ऑफ द फॉलोइंग वॉज द थीम ऑफ वर्ल्ड टूरिज्म डे 2019, इस बार का नहीं, पिछले साल का। सस्टेनेबल टूरिज्म, टूरिज्म एंड डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, टूरिज्म रिस्पॉन्डिंग टू चैलेंज ऑफ क्लाइमेट चेंज, या टूरिज्म एंड जॉब्स अ बेटर फ्यूचर फॉर ऑल। तो पहले तो मुझे जल्दी से बता दो, वर्ल्ड टूरिज्म डे हम मनाते कब है? हाल ही में हमने बनाया, अभी निकला है, तो कब मनाते हैं और थीम क्या थी? यस, जल्दी जल्दी बताइए। करंट अफेयर्स इज वेरी डाइवर्स एंड डायनामिक। यू कैन फॉलो वन न्यूज़पेपर ऑन अ डेली बेसिस, और उसमें से जितना भी आपका इंपॉर्टेंट आपको इंफॉर्मेशन दिखती है उसको आप नोट कर सकते हैं। चलिए, सो मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन द आंसर। द आंसर इज डी, टूरिज्म एंड जॉब्स अ बेटर फ्यूचर फॉर ऑल। तो क्या है ये? इन लाइन विद द यूनाइटेड नेशन UNWTO, हमने ये पर्टिकुलर वर्ल्ड टूरिज्म डे बनाया था। कब आता है वर्ल्ड टूरिज्म डे? यस, रिसेंटली वी सेलिब्रेटेड 27 सितंबर, 27 सितंबर को हम ये वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाते हैं। टूरिज्म एंड जॉब्स अ बेटर फ्यूचर फॉर ऑल, फाइन, ये इसका थीम था। इस बार का जो 2020 का है, अभी जो हमने बनाया, उसका है टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। मतलब इसमें बात करी गई है कि टूरिज्म को शहरों से निकाल के गांव में भी ले जाना है। गांव में भी ऐसी बहुत सी जगह हैं जहां पे टूरिज्म की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। सो यू हैव यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, जो कि डिजिटल इनिशिएटिव्स करती रहती है टू प्रमोट द टूरिज्म। फाइन, एनी डाउट? 2018 की थीम थी टूरिज्म एंड कल्चरल प्रोटेक्शन। यस, नमस्ते ईश्वर रेगते जी। सो वर्ल्ड टूरिज्म डे 2020, एंड दिस ईयर बेसिकली इट वॉज रिगार्डिंग योर रूरल एरियाज एज वेल।
चलिए 14 क्वेश्चन, व्हाट इज टिक्की मौसी इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ मैल न्यूट्रिशन। टिक्की मौसी का क्या मतलब है मैल न्यूट्रिशन के संदर्भ में? इज इट अ स्पेशली पैकेज फूड आइटम, इज इट अ मैस्कट, अ नेम ऑफ द स्कीम या नेम गिवन टू द हेल्थ केयर प्रोवाइडर। टिक्की मौसी आपने सुना है और आपको कॉन्टेक्स्ट भी दिया है मैल नरिशमेंट से। यस, वेरी नाइस। 27 सितंबर इज द डे जब हम वर्ल्ड टूरिज्म डे बनाते हैं। तो जल्दी से मुझे इसका आंसर दीजिए, टिक्की मौसी का। ओके, तो फ्यू सेकेंड्स मोर। काफी इंटरेस्टिंग से क्वेश्चन है, थोड़ा जोश लाओ आप लोग। करंट अफेयर्स कभी बोरिंग नहीं होता है, बोरिंग बोरिंग टॉपिक पढ़ लेते हो हंसते हंसते, जहां इंटरेस्टिंग टॉपिक है वहां पे आप लोग एकदम सुस्ती से आंसर दे रहे हो, या तो उम्मीद छोड़ चुके हो एग्जाम निकालने की, या तो सब कुछ आता है। इधर इट कुड बी यू नो वन ऑफ द केसेस। वेरी नाइस। सो यस, इट्स अ मैस्कट, टिक्की मौसी। ये है टिक्की मौसी, आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, दिस लेडी शी इज टिक्की मौसी। एंड ओडिशा गवर्नमेंट जो बेसिकली टिक्की मौसी आई खुशियां लाई, दिस इज बेसिकली द मेन थीम ऑफ द मैल न्यूट्रिशन वीक। एंड हेयर यू नो वॉट, दिस इज बेसिकली इन अकॉर्डेंस इन कोलैबोरेशन विद यूनिसेफ, यूनाइटेड नेशन इंटरनेशनल चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड। इन्होंने अनवील किया था मैस्कट। ये एक मैस्कट है जो कि एक प्रकार से मौसी, मौसी यू नो शी इज अ सेकेंड मदर टू यू। सो अ पर्सन, अ मदर हु इज एक्चुअली कंसर्न अबाउट योर वेलबींग एंड बिहेवियर चेंज। सो ये एक एक्सट्रोवर्ट नेचर की एक विमेन है जिनको बोला गया था इनको काफी नॉलेज है एंड ये जागरूकता फैलाएंगी, सोशल बिहेवियर चेंज करेंगी, पैटर्न्स चेंज करेंगी ताकि बच्चों का मैल नरिशमेंट कम हो। फाइन, यस। सो शी वाज टिक्की मौसी। 15th, व्हिच अमंग द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, स्पेशली न्यू एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड है। जल्दी बताइए, you have to tell the correct statements basically. क्या करेक्ट है? I will go away for a while in case the screen is getting hidden. Thank you so much Pradeep Goswami ji, if the questions were useful to you. See, we cannot say कि questions अभी कम आ रहे हैं, बाद में भी कम आएंगे, you never know. अभी इन्वायरमेंट या आईसीटी कम है, कल को बाद में ज्यादा आ जाए। ऑब्वियसली सिंस यू आर गिविंग यूजीसी नेट, टीचिंग एंड रिसर्च आर वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? क्योंकि आप टीचर्स बनने वाले हो, आप रिसर्च में जाने वाले हो, तो दोज क्वेश्चंस विल ऑलवेज बी देयर, बट टू गेट दैट रैंक, टू गेट जेआरएफ, यू हैव टू कवर ऑल ऑफ देम। हाँ चलिए, सो इसका आंसर है बिल्कुल इनमें से कोई भी नहीं। थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन था। हाँ ओके, ऐप पे भी देखते हैं। हाँ वेरी नाइस, इनमें से कोई भी नहीं। सो आपसे क्या बोला है, क्या ये फोर्थ मेजर रिवैम्प था? नहीं, ये थर्ड मेजर रिवैम्प था। 5% नहीं, 6%। नेशनल इंस्टीट्यूट नहीं, नन ऑफ द अबव। सो बेसिकली यू कैन सी दैट रिसेंटली द कैबिनेट हैज अप्रूव्ड द न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020। इट एम्स टू क्रिएट इंडिया एज अ ग्लोबल नॉलेज सुपर पावर। तो ये क्वेश्चन आ चुका है, इस बार एनटीए पूछ चुका है। एमएचआरडी या एचआरडी मिनिस्टर का नाम कर दिया है मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन। फाइन, और ये थर्ड मेजर रिवैम्प था। तीसरी बात, सो 1968, 1986 एंड देन यू हैव 2020। रिमेंबर हम सब अच्छे से कर चुके हैं। कुछ चीजें और देख लेते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पाली पर्शियन प्रकृत एंड इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रांसलेशन एंड इंटरप्रिटेशन टू बी एस्टैब्लिश्ड। प्रेजेंटली इंडिया स्पेंड्स 4.6% ऑफ जीडीपी, जो कि हमें 6% बढ़ाना है।
an autonomous body called as NETF. This is also very important. They can ask you what is NETF. ठीक है, जैसे वो नीट पूछ चुके हैं, NETF भी पूछ सकते हैं. नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम, दैट विल प्रोवाइड फ्री एक्सचेंज ऑफ आइडियाज एंड व्यूज. अनदर पोर्टल कॉल्ड एज परख, परख करके भी एक पोर्टल है जो कि स्टूडेंट असेसमेंट में यूज होगा, वो भी लॉन्च किया जाएगा. फाइन, यस और नो, क्लियर है न्यू एजुकेशन पॉलिसी? वी हैव डन इन डिटेल इन वन ऑफ आवर लेक्चर्स आल्सो. 16th क्वेश्चन, हु अमंग द फॉलोइंग हैज बीन रिसेंटली ऑनर्ड विद द टॉप पब्लिसिस्ट अवार्ड इन 2020 ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड्स. सो ये ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड्स होते हैं, इनमें से किसको टॉप पब्लिसिस्ट का अवार्ड मिला था? रमन कुमार, सुनील सरदाना, सचिन अवस्थी या सुजीत त्रिपाठी? हाँ, 1968 में भी बोला था 6% करनी है, तब भी नहीं हो पाई. 86 में भी नहीं हो पाई, अभी इंशाल्लाह हो जाएगी, चिंता मत करिए, होएगी होएगी. यस, क्विकली गिव मी द आंसर फॉर द 16th क्वेश्चन. वेरी नाइस चेतन, यू आर राइट. So, if you know it, you know it. If you don't know it, you don't know it. That's a simple rule here. You cannot basically do tukkebazi here. आप तुक्का नहीं लगा सकते हैं. नाम सुना है तो पता है, बिल्कुल इसका आंसर है सचिन अवस्थी. सचिन अवस्थी को मिला था गोल्डन ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड. क्या है ये? बेसिकली हम उनको रिकॉग्नाइज करते हैं कि जिन्होंने कुछ ना कुछ ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट किया हो, काम किया हो. सो ही इज बेसिकली द फाउंडर ऑफ द श्री राम सेवा मिशन एंड हैज बीन अवार्डेड दिस पर्टिकुलर अवार्ड. फाइन, तो इन्होंने क्या क्या किया है? ही एस्टैब्लिश्ड 5-day लॉन्ग क्लीन गंगा अवेयरनेस. इन्होंने क्लीन गंगा अवेयरनेस के तहत काम किया है. इन्होंने स्वच्छ भारत मिशन के तहत काफी सारा काम किया है. फाइन, इन्होंने साइकिल करी, ही साइकिल्ड अराउंड फ्रॉम जम्मू कश्मीर टू कन्याकुमारी. तो इमेजिन कितना बड़ा काम किया है इन्होंने, जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक साइकिलिंग करी. क्यों? जागरूकता फैलाने के लिए स्वच्छता के बारे में. फाइन, और इन्होंने क्या किया? क्लीनलीनेस ड्राइव भी की थी, जो आपका गोवर्धन पर्वत है, ठीक है, इन वृंदावन, वहां पे इन्होंने ऐसी एक और ड्राइव भी करी थी. तो इट इज ऑल अबाउट ही, व्हाट ही डिड, सचिन अवस्थी. 17th क्वेश्चन, हु अमंग द फॉलोइंग इज नॉट द रिसिपिएंट ऑफ 2020 इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड. सो आई एम आस्किंग मोर अवार्ड्स एंड ब्रांड एम्बेसडर्स बिकॉज ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और इन्हीं की गुंजाइश भी है. प्रिया मंडल, अभी से क्यों आपने स्कोर बता दिए? अभी तो आगाज है, अनजान तो बहुत दूर है, काफी सारे क्वेश्चंस बचे हैं. किनको नहीं मिला था प्रेस फ्रीडम अवार्ड? शहीदुल आलम, दपो ओलुरियोमी, मोहम्मद मोसेड या अमल क्लूनी? हाँ, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए. हु डिड नॉट, हु इज नॉट अ रेसिपिएंट, यू हैव टू टेल दैट नेम. Yes, yes. So, few seconds more to answer the 17th question. Okay. So, आपने इनके नाम नहीं भी सुने होंगे, ठीक है. चलिए इसका आंसर मैं बता देती हूँ. Yes, yes. जिनको लग रहा है बी, अमल क्लूनी. सो अमल क्लूनी को नहीं मिला है. आपको पता है ये जॉर्ज क्लूनी से रिलेशन है इनका. बेसिकली कमिटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिज्म, इन्होंने कुछ अवार्ड्स घोषित किए थे. फाइन, ऑल दीज पीपल गॉट. मोहम्मद मोसेद, ही इज फ्रॉम ईरान, ठीक है, ही गॉट द अवार्ड. शहीदुल आलम, शहीदुल आलम ही इज फ्रॉम बांग्लादेश. एंड फाइनली योर दपो इज फ्रॉम नाइजीरिया. सो दे ऑल गॉट द प्रेस फ्रीडम अवार्ड बट नॉट अमल क्लूनी. फाइन, क्लूनी स्पेशलाइज इन पब्लिक, इंटरनेशनल लॉ एंड क्रिमिनल लॉ. Yes, very nice. 18th question. In which state has the National Cancer Institute has been set up in early 2018? किस राज्य में राष्ट्रीय कैंसर संस्थान की स्थापना की गई है? राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल प्रदेश. जल्दी से आंसर दीजिए, हम 18वें क्वेश्चन पे आ गए हैं. वी शुड बी एबल टू डू ऑल द 50 क्वेश्चंस इन 1.5 आवर्स. दैट्स माय
टारगेट हम 2 घंटे से पहले कंप्लीट कर लेंगे। हाँ, नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट। एक मूवी आई थी, कौन सी मूवी थी, शाहिद और करीना की, उड़ता पंजाब। ये देख के बहुत लोगों को लगता है कि शायद आंसर बिल्कुल ये होगा, बट नहीं, उड़ता पंजाब नहीं है आंसर। इसका आंसर है हरियाणा। झज्जर में, हरियाणा में ये नेशनल कैंसर, ये लार्जेस्ट कैंसर हॉस्पिटल है कंट्री का, और यहाँ पे प्रोटॉन थेरेपी से कैंसर को ट्रीट किया जाता है। ठीक है, यस। 19 क्वेश्चन। अकॉर्डिंग टू द टॉप 500 सुपर कंप्यूटर लिस्ट, विच अमंग द फॉलोइंग इज द बेस्ट सुपर कंप्यूटर इन इंडिया। अगेन अ क्वेश्चन रिलेटेड टू यू आईसीटी। इंडिया में सबसे उच्चतर अव्वल दर्जे का सुपर कंप्यूटर कौन सा है? सुमित या समित, मिहिर, प्रत्युष, परम शिवाय। जल्दी बताइए कौन सा है सबसे अच्छा सुपर कंप्यूटर। क्विकली गिव मी द आंसर, एंड फॉर दैट यू शुड बी नोइंग व्हाट इज अ सुपर कंप्यूटर एट द फर्स्ट प्लेस। हाँ, बड़े बड़े सुपर कंप्यूटर्स होते हैं, दे आर एक्चुअली यूज टू कैलकुलेट द वेदर डेटा, कहीं पे अर्थक्वेक आया है कि नहीं, कहीं न्यूक्लियर टेस्टिंग हुई है कि नहीं। सो यस, दीज आर द सुपर कंप्यूटर्स। ओके, सो मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन मी देयर आंसर, इट्स आई एम गेटिंग अ मिक्स ऑफ बी एंड सी, तो बिल्कुल सी है, प्रत्युष इसका राइट आंसर है। प्रत्युष एकदम बढ़िया सुपर कंप्यूटर है। इसके अलावा दिस टॉप 500 लिस्ट, ये ट्वाइस ईयरली रिलीज होती है, उसके हिसाब से प्रत्युष, मिहिर, INC1, सर्क, आई डेटा प्लेक्स, ये हमारा सबसे टॉप 5 है। फास्टेस्ट वर्ल्ड में है जो है आपका समिट, दैट इज बाय यूएसए, जो भी आपको ऑप्शन दिया था। सो यू नो व्हाट आर सुपर कंप्यूटर्स, वी हैव द फर्स्ट सुपर कंप्यूटर एज परम शिवाय एंड परम शक्ति। सो परम शिवाय आईआईटी बीएचयू ने बनाया था। सो परम शिवाय, परम शक्ति, वी हैव प्रत्युष, वी हैव मिहिर, ये सारे हमारे सुपर कंप्यूटर्स हैं। ऐसे दिखते हैं सुपर कंप्यूटर, बढ़िया से, सुंदर से। दिस इज द लेटेस्ट लिस्ट, दिस इज द लेटेस्ट लिस्ट, फाइन। हाँ, तो ये होते हैं, दे ऑक्यूपाई द एंटायर स्पेस एंड रूम, एंड दे आर यूज फॉर वेरी हाई प्रोफाइल, हाई स्पीड कैलकुलेशंस। और इनकी जो स्पीड है, दे आर एक्चुअली मेजर्ड, इट इज एक्चुअली मेजर्ड इन फ्लॉप्स, फ्लॉप्स, फ्लोटिंग ऑपरेशन पॉइंट पर सेकेंड, फ्लोटिंग ऑपरेशन पर सेकेंड बेसिकली। सो यू कैन सी दैट अभी हम आ गए हैं 10 रेज़ टू द पावर 18 फ्लॉप्स, दैट इज योर एग्जा फ्लॉप्स। ठीक है, सो जागुआर, एनियाक, आईबीएम, ASCII रेट, क्रे टू, ऑल दीज आर एग्जाम्पल ऑफ सुपर कंप्यूटर्स, फाइन। यस, सो फ्लॉप्स क्या होता है ये आपसे पूछ सकते हैं, जैसे आईसीटी में आपसे MIPS पूछ चुके हैं, अ मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। फ्लॉप्स इज फ्लोटिंग ऑपरेशन पर सेकेंड। चलिए, वर्ल्ड मलेरिया डे सेलिब्रेटेड ऑन, विश्व मलेरिया डे कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल, 24 मार्च, 25 अप्रैल या 28 सितंबर। थैंक यू सो मच स्नेहा, एंड थैंक यू फॉर ऑल द एफर्ट्स यू आर टेकिंग टू वॉच ऑन 2G नेटवर्क फ्रॉम JNK। ऑल द लव टू यू। प्रदीप जाट जी, क्लास बिल्कुल आधे एक घंटे में खत्म हो जाएगी, उससे पहले ही हो जाएगी, आंसर करिए जल्दी जल्दी। यस, कब है वर्ल्ड मलेरिया डे? ओके, सो मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन द आंसर इन द ऐप। वेरी नाइस, वेरी नाइस। सो नीतू चौधरी, फ्लोटिंग ऑपरेशन पर सेकेंड। हाँ, एकदम ऐप वाले बच्चे आर अनस्टॉपेबल टूडे, दे आर ऑन फायर। यस, ऑल आर गिविंग राइट आंसर। 25th अप्रैल। तो इस बार का थीम जो था, जीरो मलेरिया स्टार्ट्स विथ मी, कैसे, मतलब खुद प्रोटेक्शन करिएगा, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा कुल मिला के। सो एवरी ईयर 25th अप्रैल हम विश्व मलेरिया डे मनाते हैं। चलिए, सो मलेरिया इज प्रिवेंटेबल एज वेल एज क्यूरेबल, यू नो द रिसेंट मिशन जिसमें मॉस्किटोज को रिलीज किया गया था, बिल गेट्स का आपने देखा होगा।
सो मेनी मिलियंस ऑफ मॉस्किटोज वर रिलीज, द जीएमओ टेक्निक टू क्योर इट, ये भी अभी काफी न्यूज में था, राइट? हाँ, द ग्लोबल एनर्जी एंड सीओ टू स्टेटस रिपोर्ट इज पब्लिश्ड बाय, एक ग्लोबल एनर्जी और सीओ टू स्टेटस रिपोर्ट है, कौन पब्लिश करता है? अगेन एनवायरमेंट करंट अफेयर्स, IUCN, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी या UNFCCC? जल्दी से आंसर दीजिए मुझे इसका. थैंक यू सो मच नीलम, चलिए जल्दी से आंसर दीजिए. ऑल द करंट अफेयर्स आर रेलिवेंट, दे आर नॉट जस्ट रैंडम. आपसे ये रिपोर्ट्स एंड इंडेक्स, जैसे इस बार क्या पूछा गया था, इस बार CCPI पूछा. सो बेसिकली दे डू आस्क करंट अफेयर, दे आस्क ISA, सो एवरीथिंग इज करंट अफेयर. ओके, सो यस द राइट आंसर इज सी, दैट इज इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी. दिस पर्टिकुलर रिपोर्ट इज रिलीज बाय IEA एंड इट वॉज एस्टैब्लिश इन 1974 एज पर द फ्रेमवर्क ऑफ OECD. तो वी हैव टू बेसिकली यूज रिलायबल, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी. सो बेसिकली फोकस एरियाज आर इन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, एनवायरमेंटल अवेयरनेस एक्सेट्रा. सो येस, वेरी नाइस. 22 क्वेश्चन, 22nd क्वेश्चन, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट द कैंपेन, ईट राइट स्टे फिट तभी इंडिया सुपर फिट. तो अच्छा खाओ, फिट रहो, तभी हमारा भारत सुपर फिट रहेगा. क्या है ये, किसने लॉन्च किया था? बाय हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मिनिस्ट्री. टैगलाइन है इस कैंपेन का, सही भोजन बेहतर जीवन. सो अगेन रिलेटेड टू योर हेल्थ एंड योर मिनिस्ट्रीज, यस. सो इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ योर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स एज वेल. सो इट्स फेयरली इजी एंड इम्पोर्टेंट. ओके, सो मोस्ट ऑफ यू आर सेइंग एज, आई विल वेट फॉर द पीपल ऑन यूट्यूब. थोड़ा सा लैग रहता है आंसर देने में. चलिए, एकदम एकदम बढ़िया, यूनानिमस आंसर है. सब सी बोल रहे हैं, सी ही आंसर है. ईट राइट स्टे फिट तभी इंडिया सुपर फिट. तो बिल्कुल ये हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने ही किया है, दैट वॉज क्वाइट ऑब्वियस. लोगों क्या है, सही भोजन बेहतर जीवन, मतलब अच्छा भोजन खाएंगे. जैसे हमारे पहले बुजुर्ग बोला करते थे, अगर आपने सेइंग सुनी है कि जैसे खाओगे अन्न वैसा होगा मन. सो बेसिकली जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन, आई मीन द वे योर फूड इज वॉट यू आर. So that is actually, it is a part of Poshan Abhiyan and Ayushman Bharat Yojana and Swachh Bharat Mission to lead to New India. So yes, you should be having fruits, vegetables, grains, proteins, dairy, everything included in your food. ठीक है, हाँ. 23rd, which of the following are the ill effects of methanol consumption? Methanol जो कि आपका biofuel से related है, ठीक है, मीथेन, यू नो दैट, एंड इट इज एक्चुअली व्हाट आर द इल इफेक्ट्स अगर हम कंज्यूम कर लेते हैं. मेटाबॉलिक डिसफंक्शन, ब्लाइंडनेस, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर या क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, आप कैसे भी इसको प्रोनाउंस कर सकते हो. सो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है? यस एवरीवन, क्लासरूम, ये स्लोगन मोदी जी से इंस्पायर्ड रखता है, सारे स्लोगन मोदी जी से इंस्पायर्ड हैं, तो बिल्कुल उनसे ही इंस्पायर्ड होगा. ओके, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए. ये पूरा इसी साल का है, रीसेंट करंट अफेयर्स, जनवरी, बेसिकली दिस ईयर ओनली, टिल ऑगस्ट. आई हैव इंक्लूडेड द रीसेंट करंट अफेयर्स टिल ऑगस्ट ऑल्सो. ओके, चलिए. तो हाँ, सी बिल्कुल इसका आंसर है. अगर हम मेथनॉल कंज्यूम करते हैं तो मेटाबॉलिक डिसफंक्शन होता है, ब्लाइंडनेस हो सकती है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है. जो नहीं होता है वो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, बिकॉज क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम इज एक्चुअली अ जेनेटिक डिसऑर्डर.
ठीक है, जेनेटिक डिसऑर्डर पता है आपको, जो क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होता है, क्रोमोसोम्स, ऑटोसोम, यू नो यू हैव एक्स एक्स एंड एक्स वाई क्रोमोसोम, एंड यू हैव मेनी डिजीजेस दैट आर एक्चुअली जेनेटिक इन नेचर. जब अगर कोई बच्चा मेल इज बॉर्न विद एन एक्स्ट्रा कॉपी ऑफ एक्स क्रोमोसोम, सो यू नो फीमेल हैव एक्सेस एंड मेल्स हैव एक्स वाई क्रोमोसोम, तो अगर मेल है और वो एक्स्ट्रा एक्स के साथ बॉर्न हुआ है, तो दैट इज समथिंग इनहेरिटेड, और ये इसके पर्टिकुलर क्लेनफेल्टर सिंड्रोम होता है. ठीक है, यस, वेरी नाइस. 24th क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द फंक्शंस ऑफ हेफा. अगेन अ वेरी अ सुपर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर अ हायर एजुकेशन. आपको हेफा का फंक्शन बताना है. फाइनेंशियल असिस्टेंस देता है, साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट करता है, या चैनलाइज सीएसआर करता है कंपनी से कि आपका हायर एजुकेशन बेटर हो. सो दिस इज इन इंग्लिश. आई विल नॉट से कि हाँ यही मैराथन से क्वेश्चंस आएंगे. दिस मैराथन इज जस्ट टू हेल्प यू इन योर प्रिपरेशन. ठीक है, सो ऑब्वियसली इट विल हेल्प यू इन सम वे और द अदर, बिकॉज एज यू हैव सीन, हम जो पहले भी क्वेश्चंस कर चुके हैं, जो आ रहे हैं वो हम कंप्लीट कर चुके हैं ऑलरेडी अपने काफी सारे सेशंस में. सो यस, इट विल बी हेल्पफुल. ये लीजिए हिंदी में. जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, वी हैव टू कंप्लीट 50 क्वेश्चंस. इट्स अ मैराथन, सो यस. ओके, सो हाँ, इसका आंसर है क्या? डी. बहुत ही बढ़िया. हेफा बहुत इंपॉर्टेंट है. हेफा वॉज इनकॉर्पोरेटेड ऑन 31st of May 2017, हायर एजुकेशन फंड एजेंसी या फंडिंग एजेंसी. सो बेसिकली इट इज कॉर्पोरेटेड अंडर द कंपनीज एक्ट. ये कंपनीज एक्ट के तहत बना है 2013 में. फाइन, और कौन कौन है इसका पार्टनर? मिनिस्ट्री ऑफ योर एजुकेशन, मिनिस्ट्री, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड कैनरा बैंक. So it will basically provide funding loans to the higher education institutions for scientific development, labs, research, etc. ठीक है, चलिए 25th क्वेश्चन, जल्दी से इसका आंसर दीजिए. ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट, ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट इज रिलीज बाय वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, वर्ल्ड बैंक, यूनाइटेड नेशंस एजुकेशन साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, यूनेस्को, या यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड. क्विकली टेल मी, दिस इज अ क्वेश्चन रिगार्डिंग एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट. दिस इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिंस हायर एजुकेशन इज अ पार्ट ऑफ योर सिलेबस. हाँ, क्या होगा इसका आंसर? ओके, सो लेट मी चेक द आंसर फ्रॉम द ऐप एज वेल. ओके, सो मोस्टली पीपल आर सेइंग सी. चलिए सी देखते हैं क्या है इसका आंसर. बिल्कुल सी ही है. इट इज बाय यूनेस्को एंड दिस पर्टिकुलर रिपोर्ट ऑफ 2020, अगेन इट वॉज रिलीज सेम बाय यूनेस्को. एंड वॉट इट टोल्ड दैट अराउंड 91% ऑफ स्टूडेंट्स दुनिया में जो है, 91% आउट ऑफ स्कूल है अप्रैल में. तो इतनी बड़ी बात बोली है बिकॉज रिसेंटली ड्यू टू पैंडेमिक काफी ज्यादा हालत खराब थी. एंड ऐसा बोला गया है कि 73% कंट्रीज ने, लोअर और मिडिल इनकम ने ऑनलाइन लर्निंग को अपना लिया है. दैट्स व्हाई दिस रिपोर्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट 2020. हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट. 26, पन्ना नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन विच स्टेट. पन्ना राष्ट्र उद्यान, ये भी बहुत न्यूज में था अभी किन्हीं कारणों से. कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, या वेस्ट बंगाल. जल्दी से आंसर दीजिए. पन्ना नेशनल पार्क. यस, सो फेयरली इजी क्वेश्चन, क्योंकि इस स्टेट में काफी सारे नेशनल पार्क्स लोकेटेड हैं. सो यस, वेरी नाइस. कोमल, कविता, गौरव. हाँ ओके, तो लोग बोल रहे हैं मैम आपके स्टेट में. बिल्कुल,
मेरे स्टेट में लोकेटेड है, ये सिचुएटेड है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में। इट इज लोकेटेड इन मध्य प्रदेश। रिसेंटली टाइगर हैज डाइड इन पन्ना नेशनल पार्क। 7 महीने में, 7 months में पांचवा टाइगर, फिफ्थ टाइगर डाइड। फाइन, सो यस दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो आपको पता है वी हैव रीवा, पन्ना, सतना डिस्ट्रिक्ट्स हैं हमारे एमपी में, वहां पे सिचुएटेड है। ओके, 27। द सेंट्रल टीबी डिवीजन हैज साइंड द एमओयू विद वाधवानी इंस्टीट्यूट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मुंबई टू एक्सप्लोर एआई टेक्नोलॉजी टू फाइट अगेंस्ट टीबी। तो आपको बताना है सेंट्रल टीबी डिवीजन कौन सी मिनिस्ट्री में आता है, भारत सरकार की कौन सी मिनिस्ट्री में सेंट्रल टीबी डिवीजन आता है, क्योंकि रिसेंटली एक एआई बेस्ड इंस्टीट्यूट ने एमओयू साइन किया है कि वो एआई यूज करके टीबी को क्योर करेंगे। सो हाँ, ओके, सो दिस इज इन हिंदी फॉर यू गाइस। 27 क्वेश्चन, नॉट बैड, वी विल बी एबल टू कंप्लीट इट इन 1.5 आवर्स ओनली। तो आप लोग जितनी जल्दी आंसर देंगे उतनी जल्दी हम कर पाएंगे। 27th, fairly easy question. It could be anybody's guess. कौन सा मंत्रालय हो सकता है? Yes. So, ये मंत्रालय है आपका स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। So, Central TV Division इस पर्टिकुलर हेल्थ एंड फैमिली वेयर में, फैमिली वेलफेयर में आता है। इन्होंने वाधवानी इंस्टीट्यूट के साथ एक एमओयू साइन किया है। सो करंटली डॉक्टर हर्षवर्धन कौन है, हमारे यूनियन मिनिस्टर है हेल्थ और फैमिली वेलफेयर, ठीक है? यस। 28th क्वेश्चन, द वर्ल्ड वाटर वीक ऑफ द ईयर 2020 इज ऑब्जर्व्ड एज अ वर्ल्ड वाटर वीक एट होम फ्रॉम 24 टू 28 अगस्त। इस बार की थीम क्या है वर्ल्ड वाटर वीक, ठीक है, जो 24 से, आपको एक और इंफॉर्मेशन मिल रही है, 24 से 28 अगस्त के बीच में सेलिब्रेट किया गया है, इसकी थीम बतानी है। वॉटर फॉर ऑल, जस्टिस फॉर ऑल, वॉटर फॉर सोसाइटी एंड सस्टेनेबल ग्रोथ, क्लाइमेट चेंज, वॉटर एंड एनर्जी, ग्लोबल प्रॉब्लम ऑफ वॉटर स्कैसिटी। जल्दी से इसका आंसर बताइए 28 क्वेश्चन का। यू जस्ट हैव टू स्पेल आउट द थीम। यस पीपल ऑन द ऐप, प्लीज क्विकली आंसर। दिख तो रहा है हिंदी में भी, सप्ताह घर का विश्व जल सप्ताह के रूप में मनाया गया है, आपको थीम बतानी है। हाँ, तो थीम है इसकी सी, वाटर एंड क्लाइमेट चेंज एक्सेलरेटिंग एक्शन। सो वर्ल्ड वाटर वीक ऑफ द ईयर 2020, ये घर में क्योंकि अभी पैंडेमिक चल रहा है कोरोना वायरस, सो वी सेलिब्रेटेड WW वीक एट होम। एंड किसने किया था, स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट, कब से बना रहे हैं, 1991 से। फाइन, सो इस बार का क्या था, क्लाइमेट चेंज, वाटर एंड क्लाइमेट चेंज एक्सिलरेटिंग एक्शन, क्लियर। चलिए 29th क्वेश्चन, अ न्यू प्रोजेक्ट फॉर कंजर्वेशन ऑफ विच टू एनिमल्स वॉज रिफर्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर इन हिज इंडिपेंडेंस डे स्पीच। सो अभी 15 अगस्त, आपको पता है कब आता है हमारा स्वतंत्रता दिवस, कि उनके जो भाषण है मोदी जी का, उन्होंने दो जानवरों की बात करी थी कि हम एक नया प्रोजेक्ट लाएंगे इन दो जानवरों के लिए। तो बताइए कौन से दो जानवर हैं, क्विकली टेल मी। अगर आपने उनका 15th अगस्त का स्पीच सुना है, यू मस्ट बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन एज वेल, जल्दी बताइए। राइनो, ब्लैकबक, लिपर्ड, राइनो, बंगाल टाइगर, टर्टल, लायन या डॉल्फिन। यस, ओके, सो द आंसर इज बी फॉर श्योर, लायन एंड डॉल्फिन। तो इन्होंने, मोदी जी ने रिसेंटली अपनी इंडिपेंडेंस डे स्पीच में बोला था कि हम प्रोजेक्ट लायन और प्रोजेक्ट डॉल्फिन, डॉल्फिन आपको पता है इंडिया में जो डॉल्फिन है, गैंजेटिक डॉल्फिन, गैंजेटिक डॉल्फिन
दैट इन फैक्ट इज द नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑफ अ कंट्री, उसको हम सुसु भी बोलते हैं. वी हैव इरावडी डॉल्फिन, वी हैव बेसिकली फोर टाइप्स ऑफ डॉल्फिन. ठीक है, इरावडी रिवर म्यांमार में पाई जाती है, एक आपकी ब्राजील में पाई जाती है. सो वी हैव भूलन, वी हैव सुसु, वी हैव ऑल काइंड ऑफ फोर टाइप्स ऑफ वेराइटी बेसिकली. इंडिया में जो होती है वो गैंजेटिक है. ठीक है, सो प्रोजेक्ट डॉल्फिन इज एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट. यस, 30th, विच ऑफ द फॉलोइंग टेक जायंट्स हैज डिक्लेयर्ड दैट इट हैज वाइप्ड आउट इट्स एंटायर कार्बन फुटप्रिंट. कौन सी कंपनी ने बोला है कि हमने अपना पूरा कार्बन फुटप्रिंट खत्म कर दिया है? इमेजिन. सो बेसिकली इट्स नाउ एन एनवायरमेंट फ्रेंडली कंपनी. कार्बन फुटप्रिंट समझते हैं आप, जितना भी हम प्रोडक्शन डेवलपमेंट करते हैं उसके पीछे जो कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करते हैं, जो कार्बन फुटप्रिंट की तरह इस देश में, इस दुनिया में रह जाता है, उसको हम कार्बन फुटप्रिंट बोलते हैं. सो माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, गूगल या अमेज़न, किसने ऐसा बोला? क्विकली टेल मी द आंसर. ओके, यस. सो बिल्कुल द आंसर इज, जैसे कि आप सबको लग रहा है, नन अदर देन गूगल. Google has declared that by investing in high quality carbon offsets, it become carbon neutral in 2007 and has compensated for all the carbon it has created. 31. Rugmark certification trademark is related with which of the following? Rugmark kya hai? Certificate that ensures any pesticide has not been used. International mark which ensures that no wildlife has been harmed. क्या बोलता है कि कोई हजार्डस केमिकल यूज नहीं हुआ है? क्या इंटरनेशनल लेबल है अगेंस्ट इलीगल चाइल्ड लेबर इन कारपोरेट कारपेट इंडस्ट्री? तो आपको रगमार्क का सर्टिफिकेशन के बारे में बताना है. दिस इज इन इंग्लिश, दिस इज इन हिंदी फॉर यू एज वेल. जल्दी से बताइए पीपल ऑन द ऐप एज वेल, व्हाट इज द आंसर फॉर 31st? क्या है रगमार्क? सो यू हैव वन क्वेश्चन ऑलरेडी आस्क्ड अबाउट कॉपीराइट, ट्रेडमार्क. ठीक है, मैंने जितने भी लिए हैं मैं उस हिसाब से आई ब्रॉट क्वेश्चंस रिलेटेड टू व्हाट हैव बीन आस्क्ड. आईपी, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, पेटेंट, ये सारी चीजें आपकी अलग होती हैं. रगमार्क इज समथिंग डिफरेंट. ओके, चलिए टाइम्स अप. Time's up guys, I'm telling you the answer. हाँ बिल्कुल, इसका आंसर है क्या? डी, जो कि किसी को नहीं लगा होगा. हाँ, so what is Rugmark? It's a certification trademark which assures importers and buyers that carpet with this level has been manufactured by company that is actually against child labor. A company who is actually against child labor, उन्होंने ही ये आपका कारपेट बनाया है. फाइन, एंड इट इज एक्चुअली सब्जेक्टिव टू व्हाट? सर्वेलियंस मैकेनिज्म, कि वहां पे कोई भी चाइल्ड या बच्चा काम नहीं करता है. ठीक है, यस, वेरी नाइस. सो 32, द यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यूएनडीपी हैज लॉन्च्ड द इंडियन चैप्टर ऑफ इट्स न्यू इनिशिएटिव एक्सेलरेटर लैब. तो क्या है एक्सेलरेटर लैब, जो कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, अगेन दिस इज रिलेटेड टू योर एसडीजी. द लैब्स आर टू मेक फास्टर प्रोग्रेस इन मीटिंग एम्बिशियस यूएन एसडीजी गोल्स. दीज लैब्स विल एड्रेस एयर पोल्यूशन, सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट. हेडक्वार्टर इज इन न्यूयॉर्क. सो यूएनडीपी का एक प्रोग्राम है, इंडियन चैप्टर बेसिकली, यू कैन कॉल इट एज द इंडियन वर्जन ऑफ द एक्सेलरेटर लैब. So quickly answer this, what exactly this is. All are correct, or 1 and 2 or 1 and 3, what do you think? Yes. So YouTube pe bache thoda sa jaldi answer dijiye please, so that I can increase my speed. Ha, hum jitne zyada questions kar payenge kam time mein utna aapke liye bhi acha rahega, right? You guys also will be free.
Very nice. Okay. So most of you are saying D. Let me see. बिल्कुल इसका डी ही सही आंसर है. क्या है डी? मतलब जो एक्सिलरेटर लैब, व्हाट एग्जैक्टली इज दिस एक्सिलरेटर लैब? ये न्यू दिल्ली में है और ये यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम का एक स्कीम है. क्या होगा? इंडिया विल एक्चुअली एड्रेस द प्रॉब्लम्स लाइक एयर पोल्यूशन यू नो एंड ऑल दीज थिंग्स थ्रू इनोवेशन. सो इससे क्या होगा, आपका एसडीजी को अचीव करने में हम जल्दी से अचीव कर पाएंगे बाय 2030. सो एक्सिलरेटर लैब, यस दैट्स द राइट आंसर. 33 क्वेश्चन. प्रधानमंत्री जीवन योजना एम्स टू प्रोवाइड फाइनेंशियल सपोर्ट टू इंटीग्रेटेड बायो इथेनॉल प्रोजेक्ट. आपको जीवन योजना के बारे में बताना है. इट फोकस टू इंसेंटिवाइज 2G इथेनॉल सेक्टर एंड रिड्यूस इम्पोर्ट डिपेंडेंस बाय फॉसिल फ्यूल एंड बायोफ्यूल. तो बेसिकली आपको जीवन योजना, प्रधानमंत्री जीवन योजना के बारे में स्टेटमेंट दिया है. आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है. ये हिंदी में है. फाइन. सो यस, आई विल ट्राई टू डू एटलीस्ट 40 क्वेश्चंस विथ यू टुडे. ठीक है? हाँ, ममता प्रधान ऐसे आई कैन नॉट सेंड द लिंक. यू हैव टू गो एंड चेक ऑन द यूजीसी नेट पेज ऑफ यूट्यूब. आपको क्लास मिल जाएगी. यस, वेरी नाइस. द आंसर इज सी. दोनों सही हैं. प्रधानमंत्री जीवन योजना क्या है? इट इज बेसिकली द फुल फॉर्म ऑफ इट इज जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निर्वाण निर्वरण योजना. तो आपको पता है सारी मोदी जी की योजनाएं काफी हाई फाई होती हैं, एटलीस्ट पढ़ने में. सो बेसिकली आपके बायो इथेनॉल के लिए है, क्योंकि आपका दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर सिलेबस, बायोफ्यूल्स. फाइन. एंड इट इज एक्चुअली टू यूज द सेल्यूलोसिक बायोमास एंड रिन्यूएबल फीड स्टॉक. दैट इज ऑल्सो करेक्ट. सेकेंड स्टेटमेंट क्या होगा, इसमें 2G इथेनॉल सेक्टर को रिवाइव करने के लिए इसमें R&D होगी. सो यस, जीवन योजना. 34. एज ऑफ नाउ विच ऑफ द फॉलोइंग नेशंस पोलियो इज स्टिल एंडेमिक. ये मैं क्लास में बहुत बार बता चुकी हूँ सब बच्चों को. अभी दिसंबर 2019 या बोलना चाहिए कि फिलहाल राइट नाउ, नॉट इवन दिसंबर, कौन से देश में पोलियो के मामले पाए जाते हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नाइजीरिया. क्विकली, हाँ अभी के लिए कंसिडर करिए, जैसे अभी हम अगस्त की बात करें या सितंबर की बात करें. कौन से देश में, कितने देशों में पोलियो के केसेस पाए जाते हैं? गुड आफ्टरनून निधि. हाँ, सो देर आए दुरुस्त आए, आते से आंसर देने लग जाइए. ये बहुत ही लेटेस्ट डेवलपमेंट था, काफी लेटेस्ट डेवलपमेंट था, जिसमें एक कंट्री के बारे में इंफॉर्मेशन आई थी कि अब पोलियो फ्री हो गया है वो. नो, इट्स नॉट डी, इट्स ओनली 1 एंड 2. सो पोलियो, अब पहले मैं बोलती थी पोलियो इंडिया तो ऑब्वियसली इज पोलियो फ्री. पहले तक, कुछ महीने पहले तक पैन नेशंस में पोलियो था, पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड नाइजीरिया. बट अब नाइजीरिया हट चुका है. सो अगस्त पिछले ही महीने, पिछले मतलब 2 महीने पहले, अगस्त 2020 में नाइजीरिया इज आल्सो पोलियो फ्री. फाइन. एंड यू नो दैट इंडिया इज नॉट देयर एंड पाकिस्तान हैज हाईएस्ट नंबर ऑफ पोलियो केसेस. क्लियर है? वेरी नाइस. 35. विद रेफरेंस टू, वील डू 40 क्वेश्चंस. फाइन. विद रेफरेंस टू सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम. आपको सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम से जुड़े हुए कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बताना है. क्या है ये? द स्कीम प्रोवाइड्स टू सेट ऑफ फर्टिलाइजर. इट इज अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो कि 2015 में लॉन्च हुई थी. यस, वेरी नाइस, वेरी नाइस एवरीवन. इंडिया गॉट फ्री वे बैक. ये है अगेन इन हिंदी. जल्दी से आंसर दीजिए. यस, अफ्रीका इज टोटली पोलियो फ्री नाउ. ओके. हाँ, चलिए. सो द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज यस, डी कुछ भी नहीं है. सो वन थिंग यू हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट सॉइल हेल्थ कार्ड.
इट्स अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। आपको पता है दो प्रकार की स्कीम होती हैं। वन वी हैव CSS, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, एंड वन वी हैव सेंट्रल सेक्टर स्कीम। सो स्पॉन्सर्ड मतलब आपको पता है इट्स बेसिकली यू हैव अ रेशियो, सेंटर 60% फंडिंग देगा, स्टेट 40% देंगे। सेंटर सेक्टर में जनरली 100% या 90% सेंटर की फंडिंग होती है। फाइन, सो सॉइल हेल्थ कार्ड दिए जाते हैं फार्मर्स को, जिसमें उनका जो थीम है स्वस्थ धरा खेत हरा। आप अपनी मिट्टी के हिसाब से उसको फर्टिलाइजर्स दीजिए, क्या आपकी मिट्टी में कमी है पोटेशियम नाइट्रोजन, किस चीज की कमी है उस हिसाब से। एंड यू कैन एक्चुअली हैव योर सॉइल टेस्टिंग लैब्स, आपको सॉइल टेस्टिंग लैब्स बनाई गई हैं। एंड यू कैन सेंड योर किट्स, आपको किट्स दी जाती है किसानों को। सो टू सेट्स ऑफ फर्टिलाइजर रिकमेंडेशन फॉर 6 क्रॉप्स, मतलब 3 इन खारिफ एंड 3 इन रबी। ठीक है, नहीं इंडिया में पोलियो के केसेस नहीं है, भारत पोलियो मुक्त है। विथ रेफरेंस टू एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स रिपोर्ट, बताइए एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स रिपोर्ट, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है बट आपको ये जानना है कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स रिपोर्ट क्या है। अगेन बिकॉज इट इज रिलेटेड टू योर एनवायरमेंट, क्विकली टेल मी द 36th आंसर। 4 क्वेश्चंस मोर, एज आई टोल्ड वी विल डिस्कस 40 क्वेश्चंस, एंड जल्दी से इसका आंसर दीजिए, व्हाट एग्जैक्टली इज एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स। ओके, हिंदी में ये है। यस, वेरी नाइस, हाय रिया, आई एम फाइन, थैंक यू सो मच। चलिए, सो इसका आंसर जल्दी से मैं बता देती हूँ। सी, ओनली 3। सो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स इज एक्चुअली पब्लिश बाय वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, और वर्ल्ड एनर्जी काउंसिल इसको नहीं पब्लिश करता है। ये 40 इंडिकेटर्स हैं 115 कंट्रीज के लिए कि कैसे हम एनर्जी में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। ठीक है, सो दिस इज यस वेरी इंपॉर्टेंट। अगेन वन क्वेश्चन रिगार्डिंग एनजीटी, दिस इज सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में आपको बताना क्या सही है। ओनली अ रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कैन बी अ जुडिशियल मेंबर। अपील्स फ्रॉम एनजीटी लाइड डायरेक्टली टू द सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट पे ही जाती है उसकी अपील। चेयरपर्सन एनजीटी का सिंगल मेंबर बेंच होता है एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस में। एनजीटी कैन एजुकेट मैटर्स रिलेटिंग टू बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट। सो आपको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के बारे में संदर्भ में कुछ चीजें दी हैं। उनका अध्यक्ष कौन होता है, उनके जो उनका डिसीजन होता है, आप वो अपील कहाँ कर सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट में कहाँ। सो जल्दी से मुझे इसका आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एनजीटी। यस पीपल ऑन द ऐप एज वेल, 4 मोर क्वेश्चंस टू गो, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। ओके, तो सी डी सी डी सी डी, सिर्फ मुझे 2 आंसर मिल रहे हैं। फाइन, ओके चलिए। सो द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन गाइज इज यस सी, केवल 2 और 4। व्हाट इज एनजीटी, यू नो एनजीटी इज एस्टैब्लिश्ड इन 2010। ठीक है, वॉट एवर इट्स कॉल्ड अ ग्रीन आर्म ऑफ योर जुडिशरी, वॉट एवर आर योर इन्वायरमेंट केसेस, जो भी आपके पर्यावरण से रिलेटेड केसेस होते हैं वो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में जाते हैं। क्योंकि ये ट्रिब्यूनल है, क्योंकि ये ट्रिब्यूनल है, इसके डिसीजन जो होते हैं बाइंडिंग होते हैं, फाइनल होते हैं, जैसे आपका रिवर वाटर ट्रिब्यूनल है। ठीक है, और सिविल कोर्ट के डिसीजन की तरह माना जाता है इसको। ट्रिब्यूनल हैज पावर टू रिव्यू इट्स ओन डिसीजन। फाइन, और अगर आपको चैलेंज करना है तो 90 डेज में आप सुप्रीम कोर्ट में इसका डिसीजन के खिलाफ अपील कर सकते हो। ठीक है, सो काफी सारी इसकी बेंचेस हैं अलग अलग स्टेट्स में, भोपाल में है, पुणे में है। सो ऑल दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, एंड यस दीज आर द एक्ट्स अंडर विच ये केसेस को उसकी सुनवाई करती है।
नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। 38 क्वेश्चन, फ्लाई ऐश से रिलेटेड है, फेवरेट क्वेश्चन है एनटीए का। क्या होता है फ्लाई ऐश? इट रिड्यूसेस वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, इट कंटेन्स माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लाइक फॉस्फरस एंड पोटेशियम। एट स्टेट लेवल महाराष्ट्र बिकेम फर्स्ट स्टेट टू अडॉप्ट द फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन पॉलिसी। तो कौन सा स्टेट था जिसने फ्लाई ऐश पॉलिसी को अपनाया था? जल्दी बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये फ्लाई ऐश से रिलेटेड। क्विकली टू मोर क्वेश्चंस टू गो, एज आई टोल्ड 40 क्वेश्चंस, 1.5 आवर्स। यस, आर यू एबल टू सी द स्क्रीन पीपीटी? इज देयर एनी लैग? I hope you are able to see my video as well, PPT as well. Yes. All are fine. Thank you so much, Farzana. हाँ, तो fly ash से related क्या answer है? DB, DB, DC. Okay. So the answer is C. That is 2 and 3. It reduces water holding capacity. No, actually it's good for soil fertility. तो एक fine powder होता है. एक होती है बॉटम ऐश, ठीक है, एक होती है फ्लाई ऐश। वी हैव बॉटम, फ्लाई ऐश इज एक्चुअली द ऐश जो थर्मल पावर प्लांट से रिलीज होती है, जहां से आप कोल से इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, ठीक है। तो एक और, हाँ, वो ऐश, ऐश दूसरी है, वो बच्चन वाली ऐश है, मिस्टर बच्चन वाली। ये जो ऐश है, दिस इज बेसिकली अ वेरी फाइन पाउडर विच इज एक्चुअली स्प्रेडेड इन द एटमोसफेयर, और ये खेतों पर जाके जम जाता है, इसीलिए दिस इज अ वेरी हार्मफुल थिंग, टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं। तो इसलिए बोला गया है कि फ्लाई ऐश की ब्रिक्स बनाई जाएंगी, एंड वी शुड बी एक्चुअली जनरेटिंग वेल्थ फ्रॉम वेस्ट। सो ये इसकी फर्टिलिटी, सॉइल की फर्टिलिटी के लिए ये अच्छी होती है। इट्स एक्चुअली गुड फॉर सॉइल एंड इट इंक्रीजेस द क्रॉप यील्ड। सो फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन पॉलिसी, व्हेन इट केम इन 2016, इट केम इन 2016। फाइन, क्लियर है? यस, ओके। 39 क्वेश्चन, इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ रिसेंटली कन्वीन्ड 14th कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी ऑफ द UNCCD। ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी UNFCCC की नहीं है, UNCCD की है। आपको बताना है, दो स्टेटमेंट्स हैं। क्या पहली बार भारत ने इसको होस्ट किया था? इंडिया हैज टेकन ओवर द कॉप प्रेसिडेंसी फॉर द नेक्स्ट 2 ईयर्स। तो भारत ने अगले 2 साल के लिए कॉप की प्रेसिडेंसी ले ली है, पहले जापान था इसका प्रेसिडेंसी जिनके पास था, ठीक है। तो जल्दी मुझे बताइए 39th क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग टू योर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, दैट इज ऑफ UNCCD, यूनाइटेड नेशन, इट इज व्हाट, कन्वेंशन टू कम्बैट डेजर्टिफिकेशन। ये जो मरुस्थलीकरण और सूखाकरण के लिए हमने ये एक संस्था बेसिकली प्रोटोकॉल बनाया है। यस, इट इज यूज फॉर डैम कंस्ट्रक्शन, ब्रिक कंस्ट्रक्शन, फ्लाई ऐश के बहुत से यूजेस होते हैं। अच्छा, हमने अब सोच लिया सब सी बोलेंगे, हम जितने भी आ रहे हैं सब सी सी आ रहे हैं। ओके, फ्यू सेकेंड्स मोर। चलिए, डन। सो इसका ए है, सी नहीं है। तो कॉप 14 कब हुई थी? 13 सितंबर 2019, ठीक है। UNCCD इज व्हाट, यूनाइटेड नेशन कंजर्वेशन टू व्हाट, कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन। ये पहली बार न्यू दिल्ली में हुई थी। दिस वॉज एक्चुअली फर्स्ट टाइम कंडक्टेड इन न्यू दिल्ली, एंड इंडिया हैज टेकन ओवर कॉप प्रेसिडेंसीज फ्रॉम चाइना। पहले कौन था इसका होस्ट? चाइना। तो ये 2 साल के लिए होती है एक देश के पास। इट वॉज विद चाइना बिफोर, नाउ इट्स विद इंडिया, नॉट जापान, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन, हाँ जो लेट हो गए हैं कोई दिक्कत नहीं है। So, last question for you is, which of the following statement with regard to Pradhan Mantri Garib Kalyan Package insurance scheme for health worker fighting COVID are incorrect?
स्कीम अनाउंस हुई थी 25 सितंबर 2020, 90 डेज के लिए. द एंटायर अमाउंट ऑफ प्रीमियम फॉर द स्कीम इज बीइंग बोर्न बाय मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस. सो आपको पता है एक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज इंश्योरेंस स्कीम को लॉन्च किया गया था. यू हैव टू टेल विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज राइट क्विकली. सो 40 प्रोबेबली वी विल बी टेकिंग 40 क्वेश्चंस एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन इन दैट लाइन. स्कॉटलैंड वाली कॉप दूसरी है, वो यूएनएफसीसी वाली कॉप है. जो कॉप 21 थी, कॉप 25 अभी क्वेश्चन आया था. कॉप 25 कहाँ हुई थी? मैंने आपको बताया था स्पेन मैड्रिड में हुई थी. नेक्स्ट विल बी इन स्कॉटलैंड, दिस इज यूएनसीसीडी. तो बहुत सारी अलग अलग संस्थाएं हैं, सबकी कॉप होती हैं, ठीक है, सबकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती हैं, पर अलग अलग होती हैं ये. हाँ जी, तो बिल्कुल इसका आंसर क्या है 40वें क्वेश्चन का? वेरी नाइस, ओके. सो सी, बिल्कुल इसका आंसर ये सी है. ये कहाँ हुई थी? ये अनाउंस हुई थी 30th मार्च 2020 फॉर अ पीरियड ऑफ 90 डेज. इसको और बढ़ा के कर दिया गया था अप टू 25th सितंबर, और बढ़ा दिया है 180 डेज. सो बेसिकली फर्स्ट स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. और ये किसने की है? द एंटायर प्रीमियम विल बी गिवन बाय हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, नॉट फाइनेंस मिनिस्ट्री. ठीक है, चलिए. सो द रिमेनिंग क्वेश्चंस, फाइव और सिक्स क्वेश्चंस आर रिमेनिंग. आई विल टेक नेक्स्ट वीक एंड दिस इज ऑल अबाउट इट. सो ये कुछ करंट अफेयर्स था दैट कुड हेल्प यू इन द अपकमिंग एग्जामिनेशन. दैट्स अ वेरी नाइस स्कोर चेतन, 35 आउट ऑफ 40 इज एक्चुअली वेरी गुड. एंड दैट्स वाई येस, नाउ इट्स टाइम फॉर योर लंच ऑल्सो, पीपल मस्ट बी हंग्री. तो हाँ बिल्कुल, मैं कोशिश करूंगी. आई विल अपडेट वंस द ऑल क्वेश्चंस आर कंप्लीटेड, द पीडीएफ विल बी गोइंग टू टेलीग्राम एज वेल. ठीक है, सो थैंक यू सो मच गाइज. एक बार इसको रिवाइज कर लीजिएगा. करंट अफेयर्स आई से ओनली 1 or 2 क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड अभी जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं. बट ठीक है, अगर कुछ इंपॉर्टेंट हम पढ़ सकते हैं और हमें यूज आ सकता है तो वी शुड नॉट लीव दैट. सिंस यू आर गेटिंग मोर टाइम नाउ, तो आप पढ़ के जाइए. फाइन, यस इट विल बी बी, इट विल बी नॉट बी सी द राइट आंसर लास्ट क्वेश्चन का. ठीक है, चलिए. ऑफ कोर्स वी विल बी कमिंग नेक्स्ट वीक एज वेल. अब मंडे से फिर से यूजुअल 12 बजे हमारी क्लासेस चलेंगी. सारी क्लासेस को अटेंड करिएगा. सो थैंक यू सो मच गाइज, हैव अ ग्रेट डे एंड डू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एज वेल एंड स्टडी वेल. बाय बाय.